मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास पोको X7 Pro 5G स्मार्टफोन है और उसमें कॉल लगाने पर न आवाज़ आ रही है और न ही आवाज़ जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर सेकेंड नंबर पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। सिम 1 और सिम 2 यहाँ पर बेसिकली शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल की प्रॉब्लम है उसे सेलेक्ट करिए। जैसे कि मेरे फ़ोन में सिम 1 पे प्रॉब्लम है, तो इस पर क्लिक करते हैं। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में ये मोबाइल नेटवर्क करके भी ऑप्शन हो सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। फिर ऑटो सेलेक्ट आपको ऑन मिलेगा, तो इसे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद थोड़े टाइम के लिए ये सर्चिंग लेगा, 10 से 15 सेकंड के लिए ये सर्चिंग ले सकता है। ये ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा। फिर ऑटो सेलेक्ट को बेसिकली ऑन करिए। ये सारे सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कॉल लगाने पर आवाज़ भी जाने लगेगी, साथ ही साथ कॉल आने पे आवाज़ भी आने लगेगी।